आपको जानकर हैरानी होगी कि स्नेल यानी घोंगे के मुंह में करीब 14,000 दांत होते हैं। ये बेहद छोटे और महीन होते हैं। स्नेल दुनिया में सबसे धीमी गति से चलने वाले जीवों में से एक है। इनका शरीर मुलायम होता है और शरीर पर एक कठोर आवरण होता है जिसे शेल कहा जाता है। खतरा लगने पर ये अपने शरीर को अपने शेल के अंदर समेट लेता है। स्नेल एक रात्रिचर प्राणी है जो रात में विचरण करता है। धूप में ये अपने शरीर को खोल से बाहर नहीं निकालता है। स्नेल के सिर पर 2 एंटीने जैसे अंग होते हैं जिन्हें टेंटिकल कहते हैं। बड़े टेंटिकल पर स्नेल की आंख होती है। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।